सीआरपीएफ भर्ती 2023 की जो एससीएम और एएसआई का नोटिफिकेशन रिलीज हो गया है। हम इस वीडियो में टाइपिंग टेस्ट के बारे में डिटेल में जानेंगे। पहले फिजिकल होता था, लेकिन अब यहाँ पर पहले रिटन एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट, फिजिकल एंड मेडिकल होगा। ठीक है। सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हम टाइपिंग के बारे में बात कर रहे थे, टाइपिंग हम देख लेते हैं। सो देखिए, सबसे पहले आप रिटन एग्जामिनेशन देंगे। रिटन एग्जामिनेशन आपका अगर क्लियर हो जाता है तो उसके बाद आपको स्किल टेस्ट के लिए कॉल किया जाता है, और स्किल टेस्ट आपका एएसआई पोस्ट के लिए तो शॉर्ट हैंड होगा। ओके। हम एससीएम पोस्ट के लिए बात करेंगे तो इसमें आपका जो एससीएम पोस्ट है इसके लिए टाइपिंग रहेगी। आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में से किसी भी एक लैंग्वेज में टाइपिंग दे सकते हैं, लेकिन उनकी स्पीड थोड़ा डिफरेंट है, 5 वर्ड्स का अंतर रहता है। इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट, 1 मिनट में आपको 35 वर्ड टाइप करने होंगे 1 मिनट के हिसाब से। और हिंदी में आपको कम से कम 30 वर्ड पर मिनट स्पीड आपकी रहती है। हिंदी में आपको 30 वर्ड 1 मिनट में। और टोटल अगर हम टाइमिंग की बात करें तो आपको टाइपिंग के लिए 10 मिनट का टाइम दिया जाता है। 10 मिनट में आपको 1 मिनट की अगर स्पीड 30 वर्ड 35, अगर हम इंग्लिश की लेके चलें तो 35 वर्ड पर मिनट अगर है तो 10 मिनट में इंग्लिश के लिए आपको करना होगा 350 वर्ड, और हिंदी के लिए करना होगा आपको 300। ठीक है। सो ये यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में से जिसमें भी आप करना चाहें उसमें आप कर सकते हैं। यहाँ पर दिया भी गया है हिंदी और इंग्लिश, और लगा हुआ है ना, दोनों में से किसी एक में आपको करना है। अब यहाँ पर 35 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश एंड 30 वर्ड पर मिनट इन हिंदी कॉरेस्पॉन्डिंग टू की डिप्रेशन पर आवर्स भी यहाँ पर दी गई है कि इंग्लिश में आपकी कितनी की डिप्रेशन आनी चाहिए 1 घंटे में, एंड इन हिंदी में आपकी कितनी आनी चाहिए। 9000 की डिप्रेशन पर आवर इन हिंदी दिया गया है, और 10,500 की डिप्रेशन पर आवर, यानी की जो कीबोर्ड है उस पर आपकी टोटल कीज जो डिप्रेशन यानी कीज का प्रेस होना यहाँ पर बताता है कि 1 घंटे में आपका इंग्लिश में इतना, और स्पीड यहाँ पर हिंदी में 9000 की डिप्रेशन पर आवर्स। अगर हम वर्ड की बात करें तो इंग्लिश में आपको 10 मिनट में 350 वर्ड टाइप करने होंगे। 350 वर्ड ये आपके करेक्ट वर्ड होना चाहिए, कोई भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। अगर 10 मिनट में आपने 350 से ज्यादा भी किए हैं तो अच्छी बात है, लेकिन 350 आपके करेक्ट वर्ड होने चाहिए। अब इसमें आपकी मिस्टेक जो है वो भी माफ की जाती है। ऐसा नहीं है कि आपकी एक भी मिस्टेक होगी तो आपको कट कर लिया जाएगा, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर दिया गया है कि आपकी जो टाइपिंग स्पीड है उसका 5% यहाँ पर आपको छूट दी जाती है। जैसे हम यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सारे पॉइंट्स क्लियर करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे स्किल टेस्ट टाइपिंग विल बी कंडक्टेड डन ओनली ऑन कंप्यूटर। सबसे पहले तो आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है ये कंप्यूटर पर होगी, टाइपराइटर पर नहीं होगी, कंप्यूटर पर होगा। और जो कंप्यूटर है, कीबोर्ड है, ये आपको जहां पर आपकी होगी, जो सेंटर आपका होगा वहीं से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है। सेकंड, मोड, प्रोसीजर, मेथड, किस मोड पर होगी, क्या प्रोसीजर होगा, मेथड, ये जो है कंडक्टिंग स्किल टेस्ट का, स्किल टेस्ट किस तरह से आपका लिया जाएगा ये डिसाइड करेगा डिपार्टमेंट सीआरपीएफ। ठीक है। स्किल टेस्ट विल बी क्वालिफाइंग नेचर। जो स्किल टेस्ट है ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। आपको मार्क यहाँ पर नहीं दिए जाएंगे, कोई भी मार्क नहीं मिलेगा, लेकिन इसको क्वालिफाई करना जरूरी है। और क्वालिफाई में आपको 10 मिनट में 350 तो आपकी इंग्लिश की टाइपिंग होनी चाहिए, और 10 मिनट में 300 वर्ड हिंदी की टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। थर्ड पॉइंट देखेंगे, स्किल टेस्ट इन हिंदी शैल बी, जो कैंडिडेट हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हैं वो फॉन्ट के बारे में पूछ रहे थे, तो यहाँ पर मंगल फॉन्ट दिया गया है। मंगल फॉन्ट में आपकी हिंदी टाइपिंग होगी, जो कि crpfgov.in वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ठीक है। सो मंगल फॉन्ट जो हिंदी टाइपिंग करना चाहते हैं, हिंदी टाइपिंग के इच्छुक हैं, उनके लिए मंगल टाइप पर आप अपनी टाइपिंग स्पीड अच्छी कीजिए, आप स्पीड को बढ़ाइए। ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एरर की। एरर किस तरह से, यानी जो मिस्टेक होंगी, गलतियां होंगी, वो किस तरह से काउंट की जाएंगी। तो देखिए, ईच एरर इंक्लूडिंग स्पेलिंग मिस्टेक, एक तो आपने अगर स्पेलिंग गलत टाइप कर दी, आपको जो पेपर दिया गया है या जो मैटर आपको दिया गया है उसमें जो स्पेलिंग है और आपने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, तो वो भी आपकी मिस्टेक आ गई। ठीक है, एरर में आ गया। ओमिशन ऑफ वर्ड,
पंक्चुएशन मार्क्स, जो मार्क्स रहते हैं ना, कॉमा या जो भी मार्क्स हैं, सारे आपको एज इट इज लगाने हैं। रिपीटेड वर्ड, वर्ड रिपीट नहीं होना चाहिए। अगर आपने कोई वर्ड लिख दिया और मिस्टेक अगर आपसे हो जाती है और आप फिर से उसी वर्ड को रिपीट कर देते हैं या उसी लाइन को रिपीट कर देते हैं, तो ये भी आपकी मिस्टेक होगी। Repeated word differing from the text, actual passage, word not in the passage, जो पैसेज में वर्ड है ही नहीं और आपने अपनी तरफ से ऐड कर दिया, वो भी मिस्टेक में आएगा। मिक्सिंग अप ऑफ वर्ड्स, इस तरह की जो मिस्टेक होंगी। अगर आपने लाइन भी मिस कर दी ना, अगर बाई चांस आपने जो आपको पैसेज दिया गया है, जो मैटर दिया गया है, और उसकी आपने अगर लाइन भी मिस कर दी और आप माना कि आपने एक लाइन मिस करके उसके नीचे की लाइन से टाइपिंग स्टार्ट हो गई, आप भूल गए टाइपिंग करते करते, तो उस लाइन में जितने भी वर्ड होंगे वो सारे वर्ड आपके एरर में आ जाएंगे। अगर आपसे एक लाइन या दो लाइन जो भी बाई चांस अगर आपसे लाइन मिस हो जाती है, तो उस लाइन में जितने भी वर्ड हैं वो आपके एरर में काउंट किए जाएंगे। ओके, अब यहाँ पर जो एरर है वो किस तरह से काउंट होगी, तो यहाँ देखिए, विल बी कंडक्टेड एज अ मिस्टेक। ये तो मिस्टेक की हो गई। मिस्टेक इक्वलिंग टू 5% ऑफ द वर्ड इन द पैसेज एक्चुअली टाइप बाय द कैंडिडेट विल बी अलाउड। जो टाइपिंग की स्पीड है, यानी 350 जो स्पीड रिक्वायर्ड रखी गई है, अगर इंग्लिश टाइपिंग की बात करें तो इंग्लिश में आपको 350 बार टाइप करने हैं। तो यहाँ पर बोला गया है कि 5% आपको यहाँ पर टाइपिंग में अगर मिस्टेक होती है तो माफ किया जाएगा। 350 का 5%। ठीक है, अगर हिंदी में है तो हिंदी में हो जाएगा 300 का 5%। ये आपको यहाँ पर छूट दे दी जाएगी, आपकी मिस्टेक इतनी माफ है 5%। 5% से ऊपर अगर आपके एरर जाती हैं तो यहाँ पर एक एरर गलत, अगर एक एरर आपका बढ़ता है, मिस्टेक आपकी आती है, तो वो 10 वर्ड्स के बराबर काउंट की जाएगी। फॉर ईच मिस्टेक बियॉन्ड 5%, 5% के अलावा जो हर एक मिस्टेक आपकी कहा है, परमिसिबल लिमिट 10 वर्ड्स विल बी सब्सट्रैक्टेड डिटेक्टेड। एक अगर 5% तक तो आपकी मिस्टेक चलेगी। बहुत जरूरी है आपकी स्पीड, आपकी एक्यूरेसी। स्पीड आप अपनी अच्छी कर लीजिए, जिससे आपके जो वर्ड्स हैं, एक तो टाइपिंग मिस्टेक ना हो, जैसे कि लाइन मिस हो जाना या डबल रिपीटेड वर्ड जो हो जाती है, तो ये आपको प्रैक्टिस करने की बहुत जरूरत है। प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि इसमें 5% ही माफ किया गया है। ओके, सो ये सारे पॉइंट्स थे आपके, किस तरह से मिस्टेक जो आपकी एरर है वो काउंट की जाएगी, कितना परसेंट होगा, किस तरह से आपको टाइपिंग करना है, की डिप्रेशन पर आवर्स भी यहाँ पर दिया गया है, टोटल आपकी कीज कितने बार प्रेस होंगी, ये एक एवरेज यहाँ पर पूरा डिटेल में है।